अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। गाड़ी आई है वैगनार के सीरीज़। इसमें प्रॉब्लम है, चेक लाइट नहीं आ रहा है, सिक्योरिटी लाइट नहीं आ रही है और सीएनजी का लाइट ब्लिंक हो रहा है। गाड़ी चालू नहीं हो रही है। तो वायरिंग, फ्यूज़, रिले सब चेक कर लिए हम लोग। दिखाता आप लोग को मैं। इसमें इसे इग्निशन ऑन किया, चेक लाइट नहीं आ रही है। यहाँ पे सिक्योरिटी लाइट रहती है कोने में, दिख रहा होगा, नहीं आ रहा है। और सीएनजी की लाइट ब्लिंक हो रही है, गाड़ी चालू नहीं हो रहा है। टूरिस्ट गाड़ी है इसलिए इतना चली है, 2 लाख के आसपास। गाड़ी है, इसका खोल के रखे हम लोग। सीएनजी फिटेड, कंपनी फिटेड सीएनजी है इसका। सीएनजी का एसीएम है इसको। इधर बनाएंगे, इसको खोल के निकालते फिर आपको दिखाते। खोल लिया गाड़ी से एसीएम, इसका एसीएम है। चलो बनाते हैं इसको। खोल लिया एसीएम इसका और देख सकते हो आप लोग, एसीएम जला है। इसका मॉसफेट आईसी R51 रेजिस्टेंस ओपन। देखते हैं रिपेयर होगा कि नहीं। वैगनार के सीरीज़ है। चेक करते इसको। और इसका मॉसफेट तो सही है। ड्राइवर चेक करते, दिखता रहेगा। ड्राइवर भी सही है। सब छोटे छोटे डाइवर्ट, पीएफ, रेजिस्टेंस चेक करने हैं। यहाँ तो नहीं शॉर्ट है। मतलब शॉर्टिंग सिर्फ अपने इतने एरिया में है, लेकिन मॉसफेट दोनों सही है। इसका एरिया में शॉर्टिंग है। इसके पीछे बाजू जो जला है, शॉर्टिंग यहीं रहेगी फिर। ये ओपन होना चाहिए, टूट गया।
उसको चेंज करेंगे, ये जल गया है, फिर देखेंगे अपना प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। बहुत लोग पूछते हैं, मुझसे पूछते भाई हीटर का, अपना एसएमडी मशीन का आप एयर और हीटर कितना रखते हैं। तो मेरा एयर रहता है 3 पे और हीटर रहता है 300 350 के बीच में। वो आप लोग के ऊपर है, आप कितना जल्दी हाथ चलाते हैं उस हिसाब से। और आईसी निकालना रहता है तो थोड़ा कम रखने का हिट। जल के टूट गया। हमें बहुत तू प्यारा सा। तो इसमें लगाएंगे अपन R51 रेजिस्टेंस ओपन वाला। ये मेरे पास पड़ा एक, इसमें से निकाल के लगाएंगे। R15
थोड़ा आईपी से साफ़ करेंगे। ओके, डाइवर्ट देखनी है, कोई डाइवर्ट तो नहीं शॉर्ट हुआ इधर। और रजिस्टर लगाने के बाद पीएफ चेक करेंगे। मॉसफेट आईसी, तो मॉसफेट आईसी नहीं ख़राब है इसका। और जला हुआ दिख रहा है, पर जला पीछे से, यहाँ से नहीं है। ये चीज़ जला था, उसका चेंज कर दिए। अभी गाड़ी में लगा के चेक करते आता है या नहीं। चेक लाइट नहीं आ रहा, सिक्योरिटी लाइट नहीं आ रहा था। चलिए चलते गाड़ी में। चेक करेंगे इंडक्शन ऑन किया। आ गया चेक लाइट, सिक्योरिटी लाइट और सीएनजी लाइट ब्लिंक हो रहा था, वो भी हो गया। काम हो गया। गाड़ी चालू करके देखेंगे एक बार। गाड़ी भी चालू हो गया। गाड़ी नहीं चालू होता, हो गया, वर्क इज डन। एसी भी बंद था इसका, एसी भी चालू हो गया। ओके, ये अपने सागर भाई आए तो कर, लाइक करना, शेयर करना।